दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आशा करते हैं ठीक ही होंगे गाइस। तो आज मैं आपको कुछ इस टाइप का फ़ोटो एडिटिंग करना सिखाऊंगा गाइस, जो कि काफ़ी वायरल है इंस्टाग्राम, फेसबुक, यूट्यूब वगैरह पे जो भी है, देख सकते हैं आप। इसका कॉन्सेप्ट अच्छा लग रहा है गाइस, तो इसलिए मैंने इसे खास एडिटिंग किया है और बहुत अच्छा लगा मुझे एडिटिंग करके। और दूसरी बात यह है कि मैंने इसे इंस्टा पे भी फॉलो अपडेट किया है, और अब वहाँ जाके देख सकते हैं। मैं अपने इंस्टा आई डी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया हूँ। और हाँ गाइस, अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम हो तो मुझे मुझे कमेंट में ज़रूर बताना, और मैं आपको हर कुछ बताऊंगा, जो कि अगर आपको कुछ नहीं सॉल्व हो रहा है तो सॉल्व भी करवाऊंगा। ठीक है गाइस, तो चलते हैं वीडियो की तरफ। हाँ गाइस, मेरे चैनल पे नहीं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक देना, भाई को प्यार देना। चलते हैं वीडियो की तरफ, लेट्स गो। तो हाँ गाइस, तो आप देख सकते हैं मैंने बैकग्राउंड को ऐड कर लिया है। अब मैं अपना मॉडल को ऐड करूँगा गाइस। चलते हैं मॉडल को ऐड करने। ओके गाइस, चलते हैं मॉडल। हाँ गाइस, तो देख सकते हैं मैंने मॉडल को यहाँ पे ऐड कर लिया है, और मैं इसको बिल्कुल सही पोजीशन में इसको सेट करूँगा गाइस। तो देख सकते हैं मैंने अपने अपने मॉडल को भी सही पोजीशन में सेट कर लिया गाइस। अब मैं इस पर कुछ पीएनजी ऐड करूँगा गाइस। चलते हैं नेक्स्ट, चलते हैं आगे वीडियो की तरफ। ओके गाइस, हाँ गाइस, तो आप देख सकते हैं मैं अपना नेक्स्ट पीएनजी यूज़ कर लिया हूँ। और ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, तो गाइस ये बहुत ज़रूरी है। ये चीज़ लगाने से आपको ना पता नहीं चलेगा नीचे कटआउट हुआ हुआ है। तो मैं यहाँ पे ऐड कर लिया हूँ, देख सकते हैं बिल्कुल पोजीशन में यहाँ पर नीचे ऐड कर लिया हूँ। और इसको ऐड करने से लगता है ना कि बिल्कुल बीच में खड़े हुए हैं। ठीक है, तो इसको मैं यहाँ पे क्लिक कर दूँगा गाइस, और फिर से मैं नेक्स्ट पीएनजी ऐड करूँगा गाइस। चलते हैं पीएनजी ऐड। तो हाँ गाइस, आप देख सकते हैं यहाँ मैंने हेयर पीएनजी यूज़ कर लिया, ऐड कर लिया है। अब मैं इसको यूज़ करूँगा गाइस। तो पूरा वीडियो को पूरा देखना गाइस, स्टेप बाय स्टेप मैं बस जैसे जैसे बताऊंगा गाइस। वीडियो को स्किप मत करना गाइस, पूरा ध्यान से देखना। ध्यान से देखने पे ही वीडियो कुछ समझ में आएगा गाइस, वरना नहीं आएगा गाइस। इसको हेयर को हमेशा बताता हूँ गाइस कि हेयर को जो ऐड करना है या कुछ भी ऐड करना है पीएनजी, बिल्कुल ध्यान से करना है, क्योंकि हल्का सा मिस्टेक हो जाएगा ना गाइस तो आपका वीडियो मज़ा नहीं आएगा गाइस, मज़ा किरकिरा जाएगा। तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि जो भी फ़ोटो एडिटिंग करें गाइस तो बिल्कुल सुकून से करें। मैं यहाँ पे अभी आपको बता रहा हूँ जल्दी जल्दी में, इसीलिए ऐसा लग रहा है बिल्कुल ना, वरना फ़ोटो तो सुकून से एडिट करने में मज़ा आता है गाइस। उसके बाद मैं एडिटिंग टूल पे जाऊँगा और इसे मैं पूरा ऐसे मिटा दूँगा गाइस। और इसको मैं थोड़ा सा पूरा हार्डनेस को कम कर दूँगा, और मैं इसको पूरा यहाँ से ऐसे नो मार दूँगा, जैसे लगना चाहिए ना कि बाल मैंने ऐड नहीं किया, बाल खुद का ही था, है ना गाइस। तो क्या करूँ, बाल मेरा छोटा छोटा है ना गाइस। हाँ, बट बाल अब बढ़ा रहा हूँ। अब बढ़ जाएगा ना तो फिर हेयर को पीएनजी को ऐड नहीं करना पड़ेगा गाइस। तो देख सकते हैं मैंने ऐड कर लिया गाइस। देख सकते हैं ये कितना मस्त लग रहा है गाइस। पहले नू देखिए, पहले आप देख सकते हैं गाइस कि कुछ भी नहीं था, और अभी देख रहे हैं ऐसा है गाइस। तो फिर से मैं इसको यहाँ से क्लिक कर दूँगा गाइस, और अब मैं यहाँ पे फिर से पीएनजी यूज़ करूँगा, पैरोट पीएनजी यूज़ करूँगा, देखना भी। हाँ गाइस, तो देख सकते हैं मैंने पैरोट पीएनजी यूज़ कर लिया, ऐड कर लिया है। और मैं इसको ऐसे न्यू टर्न कर दूँगा गाइस, ऐसे न्यू टर्न कर दूँगा, ऐसे यू टर्न कर दूँगा, जैसे लगना चाहिए ना कि बिल्कुल आगे हो जाए यार। ऐसे मैंने मुँह बैठा दिया है गाइस। तो अब मैं इसको इरेजर टूल पे जाऊँगा। सबसे पहले 1 मिनट गाइस, ओपेसिटी को इसका कम कर दूँगा, बिल्कुल इतना पे करूँगा। उसके बाद फिर इरेजर टूल पे जाऊँगा। इरेजर टूल पे जाके मैं इसका हार्डनेस को पूरा फुल कर दूँगा, ठीक है गाइस। और इसको बिल्कुल अब मैं ऐसे देखने के बाद ऐसे जूम करके देख सकता हूँ। तो मेरे इस पर ड्रेस पे कहाँ का चेहरा हुआ है, मैं वहाँ उसको पूरा को डिलीट कर दूँगा, बिल्कुल उसे मिटा दूँगा। देख सकते हैं बिल्कुल सुकून से मिटाना। थोड़ा टाइम लगेगा, इस वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, बट मैं होने नहीं दूंगा, बट फिर भी ध्यान देना। और क्योंकि यही इम्पोर्टेंट है गाइस, अगर ये चीज़ अगर आपका सही रहेगा ना गाइस, तो फ़ोटो आपका एक नंबर बनेगा, रियलिस्टिक लुक लगेगा गाइस। देखने में लगेगा कि हाँ भाई फ़ोटो बना है यार। अगर आप इंस्टाग्राम वगैरह इस सब पे ऐड करते तो टैग मुझे ज़रूर करना, क्योंकि मैं फ़ोटो को ज़रूर लाइक करूँगा आपका फ़ोटो। अपना इंस्टा आईडी भी डाल दिया हूँ भाई, तो आप देख सकते हो वहाँ जाके इंस्टा आईडी पे मेरे। तो हो गया गाइस। अब मुझे यहाँ से थोड़ा सा इस पर का मानना है।
आप देख सकते हैं गाइस कि जैसे लग रहा है कि ये जो मिट्टू है ना पीछे बैठा हुआ है, ना कि मेरे ऊपर बैठा हुआ। लग रहा है कि पीछे सब कुछ है, बाकी मेरे इस पे बैठा हुआ कंधे पे। अब मुझे इसको बिल्कुल सेव कर देना है गाइस। अब फिर से मैं कुछ पीएनजी यूज़ करूँगा गाइस, देखते। तो हाँ गाइस, मैंने पीएनजी ऐड कर लिया है। अब देखते हैं इसको। मैं फिर से भाई सेम प्रोसेस, ब्लाइंड पे जाऊँगा, स्कैन करूँगा और इसको ऐसे में बिल्कुल जूम आउट करना। जैसे लगना चाहिए ना कि वहाँ से मतलब पीछे से रिफ्लेक्शन इसका सनलाइट आ रहा है गाइस, सनलाइट आ रहा है, ऐसे नो रिफ्लेक्शन आ रहा है। ठीक है, तो अब मैं इसका तो हल्का ओपेसिटी को कम करूँगा क्योंकि कुछ ज़्यादा लग रहा है। ठीक है, तो इसको मैं फिर से क्लिक कर दूँगा, सेव कर दूँगा। अब मेरा फ़ोटो हो गया, बन गया, मुझे कुछ भी नहीं करना है। और सबसे अब मैं जाऊँगा ड्रॉ टूल पे जाऊँगा, ड्रॉ टूल पे गया और ड्रॉ टूल पे जाने के बाद वही सेम प्रोसेस थ्री डॉट पे क्लिक करूँगा, इस पर सेव फोटो को सेव कर दूँगा। अब जो करना है, चलते हैं लाइट रूम बाबा की तरफ गाइस, चलते हैं गाइस। हाँ गाइस, सबसे ज़्यादा मैं आपको बताना चाहूँगा, जो भी मैं इसके अंदर पीएनजी यूज़ करूँगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं गाइस। ठीक है गाइस, वीडियो पूरा देखना है। तो हाँ गाइस, देख सकते हैं अब मैंने लाइट रूम बाबा में आ गया है। अब इसके साथ लाइट रूम बाबा में आ गया। अब देखते हैं लाइट रूम बाबा में क्या क्या करते हैं गाइस, देखना पूरा। फिर वही सेम प्रोसेस, कंट्रास्ट को पूरा 21 पे ले आके इंक्रीज़ करना है और हाईलाइट को हल्का सा, ज़्यादा नहीं करना है, हल्का बस 8 पॉइंट करना है। शैडो को भी थोड़ा सा डिक्रीज़ कर देना है और वाइट को थोड़ा सा हल्का इंक्रीज़ करना है। ठीक है गाइस, और ब्लैक को हल्का सा इंक्रीज़ करेंगे, कुछ भी नहीं करेंगे। और यहाँ पे जाके कलर टूल्स पे जाएंगे या मिक्स पे क्लिक करेंगे। मिक्स पे जाने के बाद इसको सेंचुरल को हल्का सा माइनस करना है और इसको भी ज़्यादा नहीं, 8 पॉइंट पे ही इंक्रीज़ करना है। इसको भी हल्का सा इंक्रीज़ करना है। ठीक है गाइस, और इसको भी, कलर को भी सेम बेस हल्का सा ये करना है, डिक्रीज़ करना है। और इसको भी, क्योंकि ये कलर के फेस के कलर के लिए इसको हल्का सा, ज़्यादा भी नहीं, इतना ठीक है गाइस। चलते हैं फिर कलर के साथ इसको भी। हाँ, ये इसको इतना पे 14 पॉइंट पे करना है और इसको भी हल्का ज़्यादा 35 पे इंक्रीज़ कर देना है। हाँ, इसको इतना डिक्रीज़ करना है, 17 पॉइंट पे ही करना है। और फिर से इसको भी थोड़ा सा माइनस पे, ह्यू पे माइनस पे करना है। सेंचुरस को हल्का सा इंक्रीज़ करना है और लेमनस को भी हल्का सा, ज़्यादा नहीं, डिक्रीज़ कर देना है 15 पॉइंट पे। ठीक है गाइस, तो इसको हल्का सा, क्योंकि ये थोड़ा ड्रेस में काम आता है गाइस, तो इसको भी थोड़ा सा इस पर इंक्रीज़ कर देंगे, इसको भी डिक्रीज़ कर देंगे, इसको इंक्रीज़ कर देंगे, इसको डिक्रीज़ कर देंगे। अब मुझे कुछ भी नहीं करना है। और यहाँ देख रहे हैं, यहाँ भी देख रहे हैं, वाइब्रेशन को भी थोड़ा सा हल्का इंक्रीज़ करना है और सेंचुरस को भी थोड़ा सा डिक्रीज़ कर देंगे, बिल्कुल। अब कुछ भी नहीं करना। अब यहाँ पे क्लियरिटी पे जाना है, यहाँ पे इस टूल्स पे क्लिक करना है, इस क्लियरिटी को थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देंगे, विजिबिलिटी को भी थोड़ा हल्का डिक्रीज़ कर देंगे। और यहाँ पे शार्प ले जाएंगे, थोड़ा शार्पनिंग को थोड़ा हल्का इंक्रीज़ कर देंगे, नॉइज़ रेशियो को भी इंक्रीज़ करेंगे, ज़्यादा नहीं, 27 पॉइंट पे करना है। इसको कलर मिक्सिंग को 24 पॉइंट पे कर देना है। हो गया गाइस, अब कुछ भी नहीं करना। देख सकते हैं गाइस, पहले ऐसा था, अब ऐसा हो गया। देखिए गाइस, कितना लुक बन गया गाइस। तो हाँ गाइस, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट में बताना, और कोई दिक्कत हो तो भाई को ज़रूर बताना। और अगर आप अपना फ़ोटो को एडिट करते हैं, टैग, अगर इंस्टाग्राम चलाते हैं तो अगर उस पर अपलोड करते हैं तो ज़रूर भाई को टैग करना, और ज़रूर भाई आपका फ़ोटो लाइक करेगा। और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। ओके, बाय बाय, चलते हैं गाइस।